ये हमारे पास यूनिवर्सल कार्ड आया है, इसे हम चेक करते हैं ऑन कंडीशन में है क्या प्रॉब्लम है। और इसमें पहले हम ऑल शॉट चेक करेंगे, ऑन तो हो गया ये। और इसमें हमने HDMI चेक करने पहले, ये हमारी HDMI चालू है। और इसमें हमने HDMI चेक करी तो HDMI तो चालू है। और उसके बाद फिर दूसरी पोर्ट चेक करते हैं, HDMI 2 चेक किए हमने, HDMI 2 भी चालू है हमारी। और फिर हम उसके बाद इसमें ए भी चेक करते हैं, AV1 भी चेक कर दिया है, AV1 भी ओके है। उसके बाद वाईफाई चेक करते हैं, इसमें वाईफाई नहीं ऑन हो रहा है, वाईफाई खुलकर नहीं आ रहा है। हम इसकी वाईफाई की प्रॉब्लम कैसे सॉर्ट आउट करते हैं ये हम आपको ये वीडियो में दिखाने वाले हैं। इसको हमने वाईफाई PCB को निकालते हैं पहले, वाईफाई PCB हमने फिट करेंगे, इसको हमने निकाल दिया है। ये हमारे पास नई PCB है, नई PCB हमने इसमें लगा देंगे। लगाने के बाद देखो ये वाईफाई हमारी चल गई है, वाईफाई ऑन हो गया है।